और इस बीच में रामनिवास जी से आग्रह करूंगा कि हमारे बीच में बाबूलाल जी बादू साहब टैगोर स्कूल सूरसर के डायरेक्टर साहब पधारे हैं। आप उनका माला पहना करके वेलकम और स्वागत करें। आदरणीय रामनिवास जी से मेरा निवेदन कि रामनिवास जी मेरा निवेदन बाबूलाल जी डायरेक्टर साहब का माला पहना करके आप वेलकम और स्वागत करें और सभी लोग जोरदार तालियां बजा करके आपका वेलकम करें। और इसी कड़ी में हमारे बीच में लक्ष्मण जी जाखड़ साहब भी पधारे हैं। आप विवेकानंद पब्लिक स्कूल टीयू के डायरेक्टर हैं। मैं आप दोनों का आज इस केशव विद्या मंदिर उच्च माध्यमिक विद्यालय के विदाई समारोह और वार्षिक उत्सव में आने पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत कर रहा हूं। आपका शुभागमन विद्यालय परिवार को हर्षित और उल्लसित कर रहा है। आपका शुभागमन हम सब का मनोबल बढ़ा रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में आपके सदप्रयास न केवल इस पीढ़ी का नव निर्माण कर रहे हैं बल्कि राष्ट्र निर्माण में आपकी गुरुतर भूमिका हम सबको महसूस हो रही है। आइए हम और आप मिलकर शिक्षा के इस महायज्ञ में अपनी आहुतियां उस रूप में दें कि शिक्षा के माने जिस संस्कारों को हम सीखने की बात करते हैं, शिक्षा के जरिए जीवन निर्माण की बात करते हैं, शिक्षा के जरिए हम अपने भीतर की कलुषताओं को, जड़ताओं को, रूढ़ियों को दूर कर नवाचारों की ओर आगे बढ़ते हैं। आप में से कितने बच्चे हैं जो आगे साइंस लेना चाहते हैं, विज्ञान पढ़ना चाहते हैं? कितने बच्चे हैं ऐसे? हाथ खड़े करके बताएं मुझे, कितने बच्चे हैं जो विज्ञान पढ़ना चाहते हैं? क्योंकि जीवन में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का होना बहुत ज़रूरी है। बताइए आपको बादू साहब, बहुत सारे बच्चे हैं जो साइंस में अपने जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं। एक बार अपने लिए जोरदार तालियां बजा लीजिए आप। कोई भी विषय पढ़े, हर विषय को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, लेकिन विज्ञान को पढ़ने के साथ में हम जीवन के साथ वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाते हैं। कुछ भी जो हमारे सामने बनी बनाई बातें हैं, रटी रटाई बातें हैं जो चली आ रही हैं, हमारे भीतर तर्क की शक्ति और सवालों की क्षमता होनी चाहिए। सवाल हमारे भीतर से पनपने चाहिए, क्यों, कब, कैसे, कहां। और जब तक विद्यार्थी में सवाल नहीं होंगे वो विद्यार्थी नहीं रहेगा। आइए हम आगे बढ़ें और स्वागत अभिवादन के बाद चलते हैं हम अनपढ़ता का शिकार गांव। ये एक छोटा सा नाटक, लघु नाटिका, क्योंकि देखिए निरक्षर और अनपढ़ होना जीवन का अभिशाप है। दिनकर कहते हैं निद्रा भय मैथुन आहार ये है पशु क्रियाएं चार। नींद लेना, भोजन करना, बच्चे पैदा करना, ये तो जानवर भी करते हैं। इंसान जानवरों से अलग क्यों है? क्योंकि हमारे भीतर विवेक की शक्ति है, हमारे भीतर चेतना है। हम सबको ईश्वर ने अभिव्यक्ति की शक्ति दी है। हमें अगर कोई तकलीफ है तो हम उसे अभिव्यक्त कर सकते हैं, हमें अगर खुशी है तो हम उसे अभिव्यक्त कर सकते हैं, हमें कोई वेदना है, तकलीफ है, हमारी जिज्ञासाएं उन्हें अभिव्यक्त कर सकते हैं। अभिव्यक्ति का एक सशक्त जरिया ईश्वर ने हम सब लोगों को दिया है। सुंदर है सुमन सुंदर विहग मानव तुम सबसे सुंदरतम, पंत जी ने इसलिए कहा कि इस धरती में, इस ब्रह्मांड में अगर कोई सर्वश्रेष्ठ प्राणी है तो वो है मनुष्य। आइए हम मनुष्य की खूबसूरती को और उसकी सुंदरता को पहचाने और इस अनपढ़ता के जरिए धीरे धीरे जब ग्रामीण अंचलों में, चाहे वो टेऊ की बात करें, सूरसर की बात करें, गोपालसर की बात करें, अलग अलग उन अंचलों में जहां शिक्षा के ये केंद्र अज्ञान के अंधकार को दूर करके, अनपढ़ता को दूर करके, जड़ताओं को दूर करके, रूढ़ियों को दूर करके और शिक्षा के आलोक से जगमगा रहे ये गांव, जो हमारे गांव है ही नहीं बल्कि हमारे राष्ट्र के निर्माण में ये बच्चे लगे हैं, इन सबको आशीर्वाद दें और जोरदार तालियां बजाएं कि हम सीखें कि अनपढ़ रहने से हम किन किन चीज़ों से तकलीफें पा सकते हैं, अनपढ़ रहने से हमारे जीवन में क्या क्या अभिशाप हो सकते हैं, अनपढ़ रहने से कोई भी चतुर आदमी हमारा कितना फायदा उठा सकता है, अनपढ़ रहने से हमें कोई व्यक्ति कभी भी बेवकूफ़ बना करके जा सकता है। इसलिए हमें पढ़ा लिखा होना चाहिए, इसलिए हमें पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। और देखें पढ़ाई करने के क्या फ़ायदे हैं और अनपढ़ रहने के क्या क्या नुकसान हो सकते हैं। एवं सदीमय यो योदम प्रचोदया ओम वसुदूर प्रणीयम गर्गो देवं सदीमय यो योदम प्रचोदया ओम भूर्भुवस्सुः
बस दूर प्रणाम कर गोदम सदीमय। हाँ भाई राम राम, क्या बुलायो मैंने? अरे लेट होगी मारे यहाँ के। हाँ क्लास में चलो चलो हाँ बता रामलाल, माने क्या बोला या? देखो मैं जा रही हूँ 15 दिन वास्ते तीर्थ यात्रा पर। हाँ तो उड़ जो तो जिससे हमें करनी है मौज। मौज तो घड़ी कर लिया, किसी करनी है किया करनी है? हमें करनी है मास्टरगिरी। मास्टरगिरी मैं तो कदे स्कूल के लार करी गोगे उड़ा के कौन है माने मैं क्या मास्टरगिरी कर सका? भलाई हुआ तो अट से अनपढ़ है की गोवनिया ने। अनपढ़ है तो सगड़ा कोई लपड़ो जेलो लपड़ो की गोवनी पढ़ेड़ो तो नहीं है कोई। ओए पढ़ेड़ो कोई यहाँ के ठीक है तो जनमान करनो की है। हने देख खुदा तू तो है हेडमास्टर। हाँ डगला तू है मास्टर। हाँ मास्टर बे हेडमास्टर बढ़ के वह देख डगला तन तो राखनी है काबरा की जान है। हाँ ये खुदा तन राखनी है ये डगले की जान। हाँ ठीक है रख लिया दो। ठीक है नी। हाँ अब चलो कक्षा चलो तो काबरो ए है थारा नया कुर्सी। आओ तो थाने एक बताए किस मत है? ठीक है नी। गाना मत है। अब तो गांव में 1.5 साल से हो ही बात है। थाने कट्टी छोटी अब 1.5 साल। तो ठीक है उल्टा और झगड़ा दोस्तों हो गए ठीक कुर्सी ध्यान रहे। हाँ ठीक है उठ जो मैं ध्यान मत ही रख लिया ठीक है दोस्तों। जो तो उठ जाओ ऑफिस में और मैं बैठूं। अरे टाबरा खड़ा ना हो ना, बैठ जाओ बैठ जाओ। हाँ तो थे मनिया बताओ थारो मेरू पहला मास्टर होतो नहीं वो थारा सबू पहला के करतो? अरे हाजरी बोल के बैर हाजरी के। हाँ ते आस पास देख बताओ नहीं थारा आइडो कौन कौन नहीं करना है? कालियो आयो कौन? क्या नाम है टिंगरे? कालियो जी। ये तो लेट क्या है? गुरुजी भैंस दूध कौन दियो? भैंस दूध नहीं दियो, तू क्या लेट आयो? भैंस को पाडो मर गयो। पाडो मर गयो जन, तू क्या लेट आयो? तो पाडा जगह मन खड़े रहना पड़े। जन तो दे दियोगे। आओ जन जा बैठ जा। दूध लायो तो कौन नहीं तू? दूध लायो गुरुजी, गेला में खिंड गयो। खिंड क्यों गए? जन जार बैठ जा। अब बा लेने के जरूरत है, गाड़ियों तो आ ही गयो। अरे थे मनिया बताओ थे के पढ़ शो आज? आ बढ़ के वैर मन तो कह गो कक्को ही गोनिया वैर के बुला दी। हाँ तो थे मना बताओ आ किताब है करी हिंदी रही है आ तो थे बता दी। ये बताओ हिंदी की किताब घर बीती है क्या पर बीती है? हाँ मास्टर था ने बात बताई कौनी है घर बीती रही किताब है? हैं घर बीती के बताए बताए बैठ जा। ड्रन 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 हाँ भाई क्या आया भाई के काम है? बीकानेर रोडियो साहब आया स्कूल चेक करने। रोडियो साहब के वह राम लालो सौदो बता रही कौन गयो डी आलो तो? राम राम मास्टर जी राम राम। अरे राम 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 राम। टाबरा की पढ़ाई किसी की चले है? टाबरा पढ़ाई तो बढ़िया ही चल है घंटों क्या वो है? जी घंटों तो लोग है। अरे मैं 20 घंटा की कौन बात करूं मास्टर जी? तो कारी करो हिंदी को है या गणित को? बीए तो घंटो हिंदी रो है। हिंदी रो चलो देखा हिंदी में क्या कुछ पढ़ा है? दस वाला बड़े हो गया नाम क्या है तेरा? कालियो जी। कालियो तुम निया बता जी तुम कर तोड़ो जी मन तो था जी मैं तो स्कूल ही नहीं गया।
हाँ साहब है वो साची कह रही हो स्कूल ही गदी गदी है वो कौन तोड़ सके इन बिना तो यहाँ भैंस दूध दी और कौन देवे बैठ सुना तू खड़े हो नाम क्या है तेरा राजियो तुम यहाँ बताओ सी तुम कौन खड़े हो नाना जी मैं वही खड़े हो अरे साहब है साहब समी झूठ क्यों बोला है राजा तो तोड़े हो तू ही है बदमाश स्कूल में ही पूरी में ते तारी बकवास बंद करो ये मुझे खाना ही मेरे को नहीं अरे जी ना बेरो है वो ये स्कूल को बदमाश कुछ मादी डिंगर वही तोड़ सका और कौन तोड़ सका ते तारी बकवास बंद करो तारे हेडमास्टर की मैं जी हेडमास्टर तो भी कमरे में है चलो मिले चलो छोरा राज आगा कुछ मादी कर ले जन तो वो धनुष डोके वे किठार अरे कुड़ा अधिकारी है कोई अरे किस भिखारी है? अरे अधिकारी है शेर हूँ बारू अरे अधिकारी के? राम राम मास्टर जी राम राम हाँ राम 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 राम। नींद बोली लो नींद कहानी तो यहाँ लागी थान लगा है ये नींद लो तो समझ में नहीं आता तारी धर्मशाला या पाठशाला साड़ा अड़ कोई साड़ा कौन नहीं और तारे टीम में नहीं है मेरे को निश्चित तुम तोड़ियो बनो तोड़ दियो आनी तोड़े राजी बदमाश है वो तोड़ दियो रे मंडा हो कुछ मादी बालक है वो की कर रही तोड़ रही टिंगर गंदो बहुत है वो और की करी तोड़ दिया जरा क्या तोड़ बकवास बंद करो मैं धर्म कार्रवाई कर सकूं साहब गुस्सा ना करो ना बैठ जाओ आराम बैठो की बोधो पुरानो कर कोई की कर कमरी व्यायाम की कर लियो नहीं मास्टर साहब मैं तो रामायण और धनुष की बात करूं या वो किससे धनुष की बात करे बच्चों में नहीं बन सकता हाँ भाई नुकसान तो बहुत ही हुआ है लेकिन वो ऊपर अधिकारियों के 5,000 बना को काट को 5,000 कोई साहब छोटो मोटो पुरानो सुरानो देख लियो 5,000 तो कठुला यहाँ देखो मन्ने मेरा वही कितना मैं जरूर कर 500 रुपया गन्नो मिला दूंगा 4,500 दे देंगे 4,500 रुपया तो फिलहाल जय में कौन ही साहब जी कठुला चलो आज शनिवार है मैं अगले शनिवार आऊंगा रुपया लेके चले जाऊंगा ठीक है साहब अच्छा तो तोड़ देने राव गई बनाई से डी हो गया ऐसे गोली हो गया ना गोली पड़ा है ना डी पड़ा है हर पूरा ईमान है तोड़ रही है दोस्तों कोई बात नहीं मैं शनिवार में आके हां ठीक है ले लिया छोरा राजा तार बाबन कह दी काल 4,500 रुपया ले रहा है नाई ना जा तोड़ दे इसको बनाई ना अरे कुड़ा रामलाल तो आपत गाल गयो पर किन्ने घूमना कौन गयो वो ठीक है बिंग पापा को जड़ा लगा दियो हमने रुपया देना को पड़े नहीं ठीक है हाँ रे भाईड़ा सही है आपा याड़ा लगा दे मेरे फूट रोका मुझे हो सही है ठीक है ओके भाई केटा किए बंद हो रही पड़ी कर दो मिर्च लगे तो खुद करे ले तू जितना बैठ रहा जितना मैं मिर्च बोट लियूं बोट ले धनुष रो तोड़ दे मैं तोड़ी को नहीं ओके लो करिए बड़े काल रात दे लो बड़ी ओ बड़ा दाना अरे कुड़ा गांव का न्यू आदमी आवे रे डांग ले रहे मन तो डर लगा है राजू नाम तो नहीं लगा दियो आवा ही है राम राम मास्टर जी राम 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 उल्टी क्या पकड़ो उल्टी अरे उल्टी तो सही पढ़ लिया खाली उल्टी तो मास्टर ही पढ़ा है वो तो मनी बेरो बोनी फोटो उल्टी ला रखी जन्नत दियो अरे थाने ठा कौन उल्टी तो मास्टर ही पढ़ा है हाँ ते हो कौन यहाँ तो बताओ मैंने मैं तो नहीं सारी स्कूल में राजू बुद्धियों पर नहीं बाबू 12 बाबा होते हाँ थालो टिंगर कुछ मादी कलडो है कलडा कांड करिया तो क्या करो धनुष डो तोड़ दियो शेर आदमी आया भी रे थाने के बोलो बड़ी तोड़ो डीजे अधिकारी है बे केटा किस है बे केर गया भाई 4,500 रुपया लागी धनुष डरा मास्टर जी सीता रुपया दूं कोनी पहले पत्तो लगा जो कर दो या देना ही पड़ी अब के करा तो लो पिन तो छोड़ो आ एक पट्टी तार आई है पढ़ो अंग्रेजी में पूरे गांव में और कौन नहीं पढ़ सके थे उल्टी किताब पढ़ो तो ये नहीं पढ़ा
अरे बड़ो रामलाल कट फसार गयो है रा इंग्लिश डी और कौन है मैंने अरे के सोचा रे अरे इंग्लिश न देख रहे मालदा तेरी बताई बात याद आ गई मालदा दो के तो अंग्रेज माड़ा गल्डा रे मैं पढ़ तो जन गुर्जिन के तो मर सकूं इंग्लिश कौन पढ़ो जन गुरुजी कहता तू तो देश पर अमी है साचो अरे अंग्रेज माड़ा गल्डा रे भारत छोड़ो अंग्रेजों भारत छोड़ो अंग्रेजों अरे ओ मत सुनी भी लोग पढ़ा मास्टर जी ओ मास्टर जी ओए बिल्ला बच्ची आ जा खड़े अरे कौन है अरे मास्टर जी काजी हो पढ़ा नहीं पता है अरे आदमी बढ़िया करे बिल्ला मांगे वोट की कौन है और तो देखो que tenía puro grau en perdón dicario तो निया ना करा तारा का जगरा है दिख जाओ वंदी ना रखा बाबा ने पढ़ाया वरना कौन नहीं सारे मत झूठो अंजाम लगा सके और सारे सके तो इनको पूरा आना चाहिए धन्यवाद